दोस्तों नमस्कार, जय माता दी। हमारे YouTube चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। बहुत बहुत अभिनंदन है। और मैं आशा रानी आज आप सभी के लिए बहुत ही जबरदस्त टॉपिक लेकर आई हूँ। खांसी, जुकाम और बदन दर्द तुरंत गायब होगा इस घरेलू उपाय से। जी हाँ दोस्तों, बारिश का मौसम हो या फिर बदलता मौसम हो, इसमें इन्फेक्शन का खतरा बना रहता है। ऐसे में हमें या हमारे परिवार को खांसी, जुकाम और बदन दर्द हो जाता है। इसके लिए सबसे बढ़िया घरेलू उपाय है हल्दी वाला दूध। इससे खांसी, जुकाम और बदन दर्द में तुरंत आराम होगा, परंतु इसे बनाने का सही तरीका मालूम होना चाहिए। अगर हमें इसे बनाने का सही तरीका मालूम है तभी यह फायदेमंद होगा। आज मैं आपको हल्दी वाला दूध बनाने का सही तरीका बताऊंगी। इस तरह से बनाने से आपको दूध के बहुत सारे फायदे होंगे और इसका किस समय सेवन करना चाहिए यह भी बताऊंगी। परफेक्ट हल्दी वाला दूध बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए जान लेते हैं। सबसे पहले ये देखिए, 2 गिलास दूध लेने हैं। देखिए 2 गिलास दूध पैन में डालते हैं। अब हम इसमें मिलाएंगे आधी छोटी चम्मच, ये देखिए सौंठ, और 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। ये देखिए, इसमें इसको मिला देते हैं। पुराने जमाने में हल्दी वाला दूध बनाने का जो तरीका था वह ज़्यादा लोगों को मालूम नहीं, इसीलिए लोग पीते तो हैं परंतु फायदा नहीं होता। अगर आप इस तरह हल्दी वाला दूध बनाते हैं तो आपको सर्दी अनेकों फायदे होंगे। खांसी, जुकाम और बदन दर्द तो चुटकियों में गायब होगा। अब हम गैस ऑन करेंगे और गैस पर ये हल्दी वाला दूध रखते हैं। इसको हम अच्छे से उबालेंगे। यह देखिए हमारा दूध गर्म होना शुरू हो गया है। एक बार उबाल आने के बाद ये देखिए, जैसे ही इसमें उबाल आता है हम गैस का फ्लेम कम कर देते हैं और इसको कम आंच पर 5 मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे। देखिए 5 मिनट तक पकाना है। 5 मिनट के बाद हम इसको नीचे उतार लेंगे। ये देखिए, अब ये देखिए नीचे उतारने के बाद अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच गुड़। ये देखिए, अब इसको अच्छे से ऐसे मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से मिला देना है। और ध्यान रहे आप इसमें गुड़ उबालते समय ना डालें, नीचे उतारने के बाद ही डालें, क्योंकि ऊपर अगर हम गुड़ डालेंगे तो यह फट जाता है। अब हम इसको गिलास में डाल दें। ये देखिए हमारा हल्दी वाला दूध बिल्कुल तैयार है। अब बात आती है इसके सेवन की। यह 2 लोगों के लिए। आप इसका रात को सोते समय 1 गिलास सेवन करें। आप देखेंगे कि सुबह तक खांसी, जुकाम चुटकियों में गायब होगा। और धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर करें ताकि किसी और का भी भला हो सके और हमारे चैनल पर बने रहें। जय माता दोस्तों।